अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है? ठीक है, उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अल्लाह पाक की रहमत में होंगे। फ्रेंड्स, आज ये गाड़ी है सुजुकी मेहरान है, ठीक है। 2005-6 मॉडल गाड़ी है। तो इसका हम हीटर ऑन करने लगे हैं और इसका जो बाहर इंजन वाला फैन है उसे ऑटोमेटिक करेंगे, ठीक है। मुकम्मल वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे इंशाल्लाह। वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करें तो मेरे विज़िट का चैनल का विज़िट करें और इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छी अच्छी वीडियो देखने को मिलेंगी, ठीक है। इसका हीटर ऑन करेंगे और जो बाहर इंजन वाला फ़ैन है वो ऑटोमेटिक करेंगे। अगर इंजन वाला फ़ैन ऑटोमेटिक होगा तो हीटर काम करेगा। अगर आपका इंजन वाला फ़ैन डायरेक्ट होगा तो आपकी गाड़ी में हीटर ऑन नहीं होगा, नहीं काम करेगा, ठीक है। गाड़ी टेम्परेचर होगी तो आपका जो है हीटर काम करेगा इंजन का, ठीक है। तो इंशाल्लाह सारी वीडियो आपके साथ शेयर करते हैं। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करें। तो फ्रेंड्स, ये एक और गाड़ी आई है, ठीक है। इसका ये एसी चल रहा है, ये देखें। और ये जो है ना, ये वाली जो चेंज करती है एसी पे, ये वाली इसकी गरारी स्लिप हो गई है, ठीक है। हीटर ऑन नहीं कर रही, ठीक है। एसी पे ये इसकी गरारी फंस गई है। ये देखे, यहाँ से देखें, ये देखें कि रेड पे आ ही नहीं रही, ठीक है, स्लिप हो रही है, ठीक है। तो इसे भी हम खोल के रिपेयर करते हैं और पहले जो मेहरान है उसका भी अब फैन ऑटोमेटिक करके आपको दिखाऊंगे। ये गाड़ी फ्रेंड्स, ये गाड़ी है यूरो, ठीक है। यूरो मेहरान है ये गाड़ी और इसका इंजन का जो फंक्शन है फैन ऑटोमेटिक का वो अलग अलग होता है, ठीक है। तो इसकी आपके सामने मुकम्मल वीडियो शेयर करते हैं। फ्रेंड्स, ये इसकी गरारी का मसला, ठीक है। ये जो गरारी है ये इसकी स्लिप मार रही है, ठीक है। तो इस गरारी को हम इधर यहाँ से निकाला है हमने, तो इसे अच्छी तरह हम रिपेयर करेंगे। रिपेयर करने के बाद इसकी मुकम्मल फिटिंग करेंगे, ठीक है। ये देखें, ये बहुत जाम हो रहा है, ये देखें, ये भी इजी नहीं चल रहा, ठीक है। अगर ये इजी चले तो कोई भी चीज़ जाम ना हो, ये देखें, ठीक है। ये बहुत जाम चल रहा है, ये देख रहे हैं, ये लगी है इसकी, ये अप डाउन होती है। नीचे करेंगे हीटर ऑन होगा और ऊपर करेंगे तो ये एसी पे कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है। जैसे हम अच्छी तरह इसको जो जाम है वो भी ठीक करते हैं और गरारी भी इसकी बिल्कुल ठीक करते हैं। इस चीज़ का आपने फ्रेंड ख्याल करना है कि अगर आपका हीटर ऑन नहीं हो रहा ऊपर से, ठीक है, अगर आप ऊपर से आपका हीटर बिल्कुल आपको तंग कर रहा, तो ये नीचे क्लच के साथ, ये देखें, ये क्लच है, ये ब्रेक है, ये क्लच और क्लच के साथ ही ये लगा हुआ है मेहरान का, ठीक है। इसे आपने बिल्कुल नीचे कर देना है, ऐसे बिल्कुल ऐसे नीचे करेंगे तो आपका हीटर बिल्कुल ऑन हो जाएगा। अगर इसे आप ऊपर करेंगे तो आपका एसी ऑन हो जाएगा, ऐसे, ठीक है। इस चीज़ का आप खुद भी इसे कर सकते हैं। फ्रेंड्स, फॉल्ट आ रहा है यहाँ पे, ये देखें, ये स्टिप बनी है इसकी, ये वाली, और इधर से ये टूट गई है, ठीक है। ये देखें, इधर से ये टूट गई है, ये वाली, ठीक है। यहाँ पे एक स्टिप होती है, जैसे ये दोनों बनी हुई हैं, इसकी एक साइड टूट गई है, ठीक है। जैसे हम ऐसे घुमाते हैं तो ये बाहर आ जाती है, ठीक है। आप देख रहे हैं, ये देखें, ये बाहर आ गई, ठीक है। अब इसे अच्छी तरह रिपेयर करेंगे। ये अल्हम्दुलिल्लाह, ये देखें, बिल्कुल मूव करने लग पड़ा, ये देखें, आप देख रहे हैं। ये हमने फ्रेंड, ये जो ब्लैक तारी वाली तार है, ये ब्लैक, ये अर्थ है, ठीक है। और ये जो रेड वायर है ये फुल पॉइंट की है और ये ग्रीन है ये डिम पॉइंट की है, ठीक है। आपने ख्याल करना है, ये बॉडी के साथ अर्थ लगेगा ब्लैक, ये फुल पॉइंट की है, आमने सामने लगेंगी दोनों। और ये
डिम पॉइंट है, ये दरम्यान में लगेगा यहाँ पे, ठीक है। ये अर्थ है, ये फुल पॉइंट है, ये डिम पॉइंट है। बना हाँ जी भाई, डिम फुल कर, डिम फुल कर, बंद करती है, डिम फुल कर कर। जी अल्हम्दुलिल्लाह ये हीटर पे ऑन हो, ठीक है। अब जैसे एसी पे करेंगे, ये देखिए यहाँ से ये एसी पे, ठीक है। और ऊपर करेंगे ये हीटर पे, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह ये देखिए माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त चल रही है, ठीक है। और जो इसकी फिटिंग है वो आपके सामने मुकम्मल मैंने वीडियो शेयर की है, ठीक है। और जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करें और मेरे चैनल का विज़िट करें। इंशाल्लाह आपका बहुत फ़ायदा होगा और आपको बहुत अच्छी अच्छी वीडियो देखने को मिलेगी।